तुम्हें चाहना मेरी नियति थी, ऐसा नहीं कि मैंने कभी कोई चुनाव किया हो। कुछ रिश्ते निर्णय से नहीं, संयोग से नहीं, बल्कि भाग्य की लिखावट से जन्म लेते हैं। जैसे किसी अनजान मोड़ पर चलते चलते अचानक कोई ऐसा मिल जाए जो धीरे धीरे तुम्हारे हर ख्याल, हर सांस और हर खामोशी का हिस्सा बन जाए। मैं तुम्हें चाहता चला गया, बिना ये सोचे कि इसका अंत क्या होगा, बिना ये पूछे कि इसकी कीमत क्या चुकानी पड़ेगी। शायद यही नियति होती है जिसमें सवालों की कोई जगह नहीं होती। तुम्हें पाना मेरा सौभाग्य था। इस दुनिया की भीड़ में, लाखों चेहरों के बीच तुम्हारा चेहरा मेरा ठहराव बन गया। जब सब कुछ भाग रहा था, तब तुम मेरी जिंदगी की वो एकमात्र चीज थी जो ठहरी हुई थी। तुम्हारी मौजूदगी में साधारण दिन भी त्योहार लगते थे और कठिन रातें भी सहने लायक हो जाती थीं। तुम मेरे जीवन में उस रोशनी की तरह आई जिसे देखकर अंधेरा भी अपनी हार मान ले। मैं अक्सर सोचता हूँ, क्या हर किसी को अपने जीवन में ऐसा सौभाग्य मिलता है? शायद नहीं, और शायद इसलिए तुम्हें पाना मेरी किस्मत का सबसे सुंदर अध्याय था। लेकिन हर सुंदर कहानी का एक ऐसा मोड़ भी होता है जहाँ शब्द कम पड़ जाते हैं और दर्द बोलने लगता है। तुम्हें जाने देना, यह मेरे जीवन की वो पीड़ा है जिसे मैं आज तक पूरी तरह समझ भी नहीं पाया हूँ। स्वीकार करना तो बहुत दूर की बात है। लोग कहते हैं समय के साथ सब ठीक हो जाता है, पर कोई यह नहीं बताता कि कुछ जख्म समय के साथ भरते नहीं, बल्कि इंसान के भीतर जगह बना लेते हैं। वे तुम्हारे साथ चलते हैं हर दिन, हर रात। जब तुम चली गई तो ऐसा नहीं हुआ कि मेरी दुनिया खत्म हो गई। दुनिया चलती रही, सूरज उगता रहा, लोग हंसते रहे, जिंदगी अपनी रफ्तार में आगे बढ़ती रही। लेकिन मेरे भीतर कुछ था जो वहीं ठहर गया जहां तुमने आखिरी बार मेरी तरफ देखा था। एक अधूरी बात, एक अधूरा स्पर्श और एक ऐसा मौन जो आज भी शोर करता है। मैंने तुम्हें जाने दिया क्योंकि कभी कभी प्यार का सबसे बड़ा सबूत पकड़कर रखना नहीं, बल्कि छोड़ देना होता है। तुम्हारी खुशी अगर मुझसे दूर जाने में थी, तो मैंने अपने दर्द को चुपचाप चुन लिया, ये जानते हुए भी कि ये दर्द कोई क्षणिक तकलीफ नहीं, बल्कि एक उम्र भर की साथी बनने वाला है। अब तुम मेरी जिंदगी में नहीं हो, लेकिन मेरी जिंदगी तुमसे खाली भी नहीं है। तुम हर उस जगह मौजूद हो जहां मैंने बिना वजह मुस्कुराया, हर उस गीत में हो जिसे सुनते ही आंखें भीग जाती हैं, हर उस खामोशी में हो जो अचानक बहुत भारी लगने लगती है। तुम यादों में नहीं रहती, तुम आदत बन चुकी हो। कई बार सोचता हूँ, अगर दोबारा मौका मिलता तो क्या मैं वही रास्ता चुनता? और हर बार जवाब एक ही आता है, हाँ। क्योंकि तुम्हें चाहने का दर्द, तुम्हें कभी न चाहने के खालीपन से कहीं बेहतर है। ये पीड़ा कम से कम ये तो याद दिलाती है कि मैंने किसी को पूरी शिद्दत से चाहा था, बिना किसी स्वार्थ के, बिना किसी शर्त के। मेरे जीवन का शेष समय शायद इसी स्वीकार में निकल जाएगा कि कुछ रिश्ते मुकम्मल होने के लिए नहीं होते। वे सिर्फ ये सिखाने आते हैं कि प्यार कितना गहरा हो सकता है और इंसान कितना टूटकर भी जिंदा रह सकता है। तुम्हें भूल जाना मेरी क्षमता में नहीं, और तुम्हारे साथ होना अब मेरी किस्मत में नहीं। इन्हीं दो सच्चाइयों के बीच मैं हर दिन खुद को जीना सिखा रहा हूँ। तुम्हें चाहना मेरी नियति थी, तुम्हें पाना मेरा सौभाग्य, और तुम्हें जाने देना मेरे जीवन की वह पीड़ा है जिसे मैं शायद कभी पूरी तरह स्वीकार न कर पाऊं, लेकिन जिसे उठाकर चलना अब मेरी जिम्मेदारी है। और शायद यही प्रेम की अंतिम परिभाषा है। कुछ मुलाकातें इत्तेफाक नहीं होती, वे जीवन में इसलिए आती हैं ताकि हमें यह समझा सके कि हम जितना सोचते हैं उससे कहीं ज्यादा महसूस करने वाले इंसान हैं। मैंने तुम्हें चाहा, यह मेरा निर्णय नहीं था, यह मेरी नियति थी। तुम मेरी जिंदगी में ऐसे आए जैसे किसी बंद कमरे में अचानक खिड़की खुल जाए। हवा बदली, रोशनी बदली, और मैं खुद भी बदल गया। इससे पहले मैं जिंदा तो था, पर शायद जागा हुआ नहीं था। तुम्हें चाहना कोई प्रेम कथा नहीं थी, यह मेरे भीतर घटित हुई एक क्रांति थी, धीमी, शांत और स्थायी। मैं आज भी उस पल को ठीक से याद नहीं कर पाता जब मैंने पहली बार महसूस किया कि तुम मेरे लिए कोई नहीं रही। बस इतना याद है कि तुम्हारी आवाज़ सुनकर मेरे भीतर का शोर थम जाता था।
तुम्हारी मौजूदगी में मुझे खुद को साबित नहीं करना पड़ता था। मैं जैसा था वैसा ही पर्याप्त लगता था। शायद इसी को सौभाग्य कहते हैं, जब कोई तुम्हें बिना तराशे स्वीकार कर ले। तुम्हें पाना मेरा सौभाग्य था। हर किसी को यह अधिकार नहीं मिलता कि वो किसी के जीवन का सबसे सुकून भरा अध्याय बन सके। तुम मेरी थकी हुई आत्मा के लिए विश्राम थी। जब दुनिया ने सवाल पूछे, तुम जवाब बनकर खड़ी रहीं। जब हालात ने मुझे कमजोर किया, तुमने मुझे कमजोर होने की इजाज़त दी। हमने बड़े सपने नहीं देखे थे, हमने छोटे छोटे पल जिए थे। खामोश बैठना, बिना वजह मुस्कुराना, और यह मान लेना कि यह सब हमेशा रहेगा, यही सबसे बड़ी भूल होती है। हम अच्छे पलों को स्थायी मान लेते हैं, फिर एक दिन, बिना किसी चेतावनी के, सब बदलने लगा। पहले तुम्हारी खामोशी बदली, फिर तुम्हारे जवाबों की दूरी। मैं समझता रहा कि यह बस एक दौर है, ये भी गुजर जाएगा। लेकिन कुछ दौर गुजरने के लिए नहीं आते, वे ठहरकर हमें तोड़ने आते हैं। तुम्हें जाने देना, यह कोई एक दिन का फैसला नहीं था। ये हर दिन खुद को समझाने की प्रक्रिया थी। लोग सोचते हैं कि छोड़ना आसान होता है। कोई यह नहीं पूछता कि छोड़ते वक्त भीतर क्या मरता है। मैंने तुम्हें रोका नहीं, क्योंकि मैं तुम्हें दुखी रखकर खुद को खुश नहीं देख सकता था। तुम्हारी आंखों में जब मैंने खुद को बोझ बनते देखा, उसी पल मैंने हार मान ली। प्यार में हार भी एक तरह की जीत होती है, जहां तुम खुद हारते हो, पर सामने वाले को जीतने देते हो। तुम चली गई, और मेरी जिंदगी चलती रही। यही सबसे अजीब सच्चाई है, दुनिया तुम्हारे टूटने पर नहीं रुकती। सुबहें अब भी आती हैं, रातें अब भी होती हैं, लोग अब भी हंसते हैं। फर्क सिर्फ इतना है कि अब मैं हर दिन खुद को जीने का अभिनय करता हूँ। भीतर कहीं एक खालीपन है, जो किसी शोर से नहीं भरता। मैंने तुम्हें यादों में नहीं रखा, मैंने तुम्हें आदतों में बसने दिया। आज भी कोई गाना अचानक भारी लगने लगता है। आज भी कुछ रास्ते जानबूझकर बदले जाते हैं। आज भी कुछ सवाल ऐसे हैं जिनके जवाब नहीं चाहिए, क्योंकि जवाब आ गए तो दर्द बढ़ जाएगा। लोग कहते हैं, भूल जाओ, पर कोई यह नहीं बताता कि कुछ लोग भूलने के लिए नहीं आते। वे भीतर स्थायी पता बनाकर चले जाते हैं। मेरे जीवन का शेष समय शायद इसी स्वीकार में बीतेगा कि हर प्रेम कहानी का अंत साथ होना नहीं होता। कुछ कहानियां अधूरी रहकर ही पूरी होती हैं। तुम्हारा और मेरा रिश्ता भी शायद वही था, एक अधूरा अध्याय, जिसने मेरी पूरी किताब की दिशा बदल दी। तुम्हें चाहना मेरी नियति थी, तुम्हें पाना मेरा सौभाग्य, और तुम्हें जाने देना मेरे जीवन की वह पीड़ा है, जिसे स्वीकार करने में शायद मेरा समस्त जीवन निकल जाएगा। लेकिन अगर फिर से मौका मिला, तो मैं वही रास्ता चुनूंगा, क्योंकि तुम्हें खोने का दर्द भी तुम्हें कभी ना पाने की खाली जिंदगी से कहीं बेहतर है। क्योंकि तुम्हें खोने का दर्द भी तुम्हें कभी ना पाने की खाली जिंदगी से कहीं बेहतर है। मैं ये पंक्ति आज नहीं कह रहा, यह मैंने अपने भीतर कई सालों तक जिया है। हर सुबह, हर रात, हर उस पल में, जब लगा कि अब सब ठीक हो गया है, और फिर अचानक तुम्हारी याद किसी पुराने जख्म की तरह हरी हो गई। तुम्हें खोने का दर्द एक ऐसा दर्द है जो चिल्लाता नहीं, बस भीतर बैठ जाता है। ये दर्द मुझे ये याद दिलाता है कि मैंने किसी को पूरी शिद्दत से चाहा था, इतनी शिद्दत से कि उसके जाने के बाद भी मैं अधूरा नहीं, बस बदला हुआ रह गया। अगर मैं तुम्हें कभी ना पाता, तो शायद मेरी जिंदगी शांत होती, बहुत ज्यादा शांत, इतनी शांत कि उसमें कोई हलचल नहीं होती, कोई याद नहीं होती, कोई चीज नहीं होती, पर वह शांति असल में खालीपन होती। तुम मेरे जीवन में आई, और तुमने मुझे ये सिखाया कि महसूस करना क्या होता है। तुमसे पहले मैं जीता था, पर सीमाओं में। तुमने मुझे सीमाओं के पार ले जाकर दिखाया कि दिल क्या क्या सह सकता है, और फिर भी धड़कता रह सकता है। तुम्हें चाहना कोई रोमांटिक निर्णय नहीं था, यह एक अनिवार्यता थी, जैसे सांस लेना, जैसे किसी अंधेरी रात में अपने आप दिया जल जाना। मैंने कभी तुम्हें पाने के लिए कोई सौदेबाजी नहीं की। तुम मिली, और मैंने तुम्हें अपनी जिंदगी में ठीक उसी जगह बैठा दिया,
जहाँ डर, अहंकार और भविष्य के सवाल कभी नहीं पहुँचते। हमने बड़े वादे नहीं किए थे, हमने बस एक दूसरे को हर दिन थोड़ा थोड़ा चुना था। और शायद यही वजह थी कि तुम्हें खोना इतना गहरा लगा। जब तुम गई तो मेरा संसार नहीं टूटा, मेरी समझ टूटी। मुझे पहली बार समझ आया कि कोई इंसान तुम्हारी जिंदगी से जा सकता है, पर तुम्हारे भीतर से नहीं। मैंने तुम्हें ढूंढा नहीं, मैंने खुद को ढूंढा, उस खाली जगह में जहाँ कभी तुम हुआ करती थी। लोगों ने कहा वक्त के साथ सब ठीक हो जाएगा, पर किसी ने यह नहीं बताया कि कुछ चीजें ठीक नहीं होती, वे बस तुम्हारी पहचान का हिस्सा बन जाती हैं। अब मैं हंसता हूँ, काम करता हूँ, लोगों से मिलता हूँ, पर भीतर एक कोना है जहाँ आज भी तुम्हारा नाम बिना आवाज के लिया जाता है। कभी कभी सोचता हूँ अगर तुम मेरी जिंदगी में कभी आई ही न होती तो शायद ये दर्द भी न होता। पर फिर मैं उस कल्पना से डर जाता हूँ, क्योंकि वह जिंदगी जहाँ तुम कभी नहीं थी एक ऐसी किताब होती जिसमें कोई अध्याय दिल से नहीं लिखा गया होता। तुम्हारे साथ मैंने सीखा कि इंतजार कैसे किया जाता है, कि किसी की खुशी अपनी खुशी से बड़ी कैसे होती है, और कि किसी को जाने देना भी प्रेम की एक अवस्था है। तुम्हें खोने का दर्द मुझे रोज ये याद दिलाता है कि मैं पत्थर नहीं हूँ, कि मेरे भीतर अभी भी महसूस करने की क्षमता है। और यह क्षमता उस सुरक्षित खाली जिंदगी से कहीं बेहतर है, जिसमें कभी कोई दर्द न हो, क्योंकि कभी कोई अपना भी न रहा हो। मैं अब जानता हूँ कुछ लोग तुम्हारी जिंदगी में हमेशा के लिए नहीं आते, वे बस ये दिखाने आते हैं कि तुम कितनी गहराई से किसी को चाह सकते हो। तुम मेरी मंजिल नहीं थी, तुम मेरा रास्ता थी, और रास्ते बदल जाते हैं, पर उनसे मिली सीख हमेशा साथ रहती है। आज जब मैं खुद से पूछता हूँ क्या ये सब झेलना जरूरी था, तो मेरा दिल बिना रुके कहता है हाँ, क्योंकि तुम्हें खोने का दर्द भी उस जिंदगी से बेहतर है जहाँ मैंने कभी तुम्हें चाहा ही न होता। ये दर्द मुझे जीवित रखता है, यह मुझे याद दिलाता है कि मैं कभी पूरी तरह किसी का हुआ था, और शायद एक इंसान के जीवन में इससे बड़ी उपलब्धि कुछ भी नहीं। जहाँ यादें आदत बन जाती हैं, कुछ जाने के बाद भी खत्म नहीं होती, वे बस रूप बदल लेती हैं। तुम गई, पर तुम्हारा जाना किसी दरवाजे के बंद होने जैसा नहीं था। यह एक ऐसी खिड़की थी जो बंद तो हुई, पर उसके बाहर का शोर हमेशा भीतर आता रहा। शुरुआत में मैंने इसे स्वीकार नहीं किया, मैंने खुद से कहा ये बस कुछ दिनों की बात है। मैं रोजमर्रा की जिंदगी में लौटने की कोशिश करता रहा, जैसे कोई डूबता हुआ आदमी सतह पर तैरने का अभिनय करता है। मैं काम पर गया, मैं लोगों से मिला, मैं हंसा भी, पर हर हंसी के पीछे एक थकान थी, और हर खामोशी के पीछे तुम्हारा नाम। मुझे याद है पहली रात जब तुम्हारे बिना मैंने नींद की कोशिश की थी। कमरा वही था, बिस्तर वही, पर हवा बदली हुई थी। ऐसा लग रहा था जैसे किसी ने मेरे जीवन से ऑक्सीजन कम कर दी हो। मैंने फोन उठाया, तुम्हें लिखने के लिए नहीं, बस ये देखने के लिए कि आखिरी बार हमारी बातचीत कहाँ रुकी थी। कुछ रिश्ते बातों से खत्म नहीं होते, वे चुप्पी पर आकर रुकते हैं। तुम्हारी आखिरी लाइन आज भी वैसी ही है जैसे समय ने उसे छूना छोड़ दिया हो। उस रात मुझे पहली बार समझ आया कि आदत और प्यार में कितनी पतली दीवार होती है। तुम मेरी आदत बन चुकी थी, सुबह की पहली सोच, दिन के बीच का ठहराव, और रात की आखिरी दुआ। जब आदत छूटती है तो दर्द नहीं होता, खालीपन होता है। एक ऐसा खालीपन जो शोर नहीं करता, बस सब कुछ निगल जाता है। दिन बीतते गए, लोगों ने तुम्हारा नाम लेना छोड़ दिया, और यही सबसे मुश्किल हिस्सा था, जब दुनिया किसी को भूल जाती है पर तुम नहीं। मैंने सीखा कि यादें अचानक नहीं आती, वे धीरे धीरे छोटी छोटी चीजों में छिपकर आती हैं। किसी अजनबी की हंसी में,
किसी पुराने गाने में या किसी ऐसे वाक्य में जो तुम अक्सर कहा करती थीं। कभी कभी बिना किसी वजह मन भारी हो जाता था, और जब मैं खुद से पूछता क्या हुआ, तो कोई जवाब नहीं मिलता, क्योंकि हर दर्द कारण मांगने नहीं आता। तुम्हारे जाने के बाद मैंने खुद को बदलने की कोशिश की। नया रूटीन, नए लोग, नए रास्ते, पर हर नया रास्ता किसी पुराने मोड़ पर लाकर छोड़ देता था। मुझे ये स्वीकार करने में वक्त लगा कि मैं तुम्हें भूल नहीं रहा, मैं तुम्हारे साथ जीना सीख रहा हूँ। यह एक अजीब प्रक्रिया है जिसमें तुम किसी के बिना जिंदगी जीते हो, पर उसके बिना जीना नहीं सीख पाते। लोग पूछते हैं अब कैसी है जिंदगी, मैं मुस्कुरा देता हूँ, क्योंकि सच बताने के लिए शब्द नहीं होते। जिंदगी ठीक है, बस पहले जैसी नहीं। पहले मैं भविष्य के बारे में सोचता था, अब मैं दिन निकालता हूँ, और यही फर्क है। तुम्हारे साथ मैं आगे देखता था, तुम्हारे बिना मैं बस आगे बढ़ता हूँ। एक दिन किसी ने कहा तुम बदल गए हो। मैंने जवाब नहीं दिया, क्योंकि मैं जानता था मैं टूटा नहीं हूँ, मैं गहराया हूँ। कुछ लोग तुम्हें कमजोर नहीं करते, वे तुम्हें संवेदनशील बना देते हैं। अब मैं दूसरों के दर्द को ज्यादा समझता हूँ, शायद इसलिए क्योंकि मैंने अपने भीतर एक पूरा शहर खामोशी से उजड़ते देखा है। कभी कभी मुझे गुस्सा आता है, तुम पर नहीं, खुद पर, कि मैंने इतनी आसानी से तुम्हें अपने जीवन का केंद्र कैसे बना लिया। पर फिर मैं खुद को माफ कर देता हूँ, क्योंकि प्यार करते वक्त कोई हिसाब नहीं रखता। तुम्हें जाने देने के बाद मैंने ये समझा कि प्रेम का अंत नफरत नहीं होती, प्रेम का अंत स्वीकार होता है। ये स्वीकार कि तुम अब मेरी कहानी में मौजूद नहीं हो, पर कहानी तुमसे शुरू होकर मुझ तक पहुंची है। अब भी कुछ रातें बहुत लंबी होती हैं, उन रातों में मैं तुम्हें याद नहीं करता, मैं तुम्हारे साथ बिताए हुए खुद को महसूस करता हूँ। वह इंसान जो तुम्हारे साथ था वो अब भी मेरे भीतर है, और शायद यही वजह है कि तुम्हें खोने का दर्द भी मुझे तोड़ नहीं पाया, क्योंकि उस दर्द ने मुझे ये सिखाया कि मैं कितनी गहराई से किसी का हो सकता हूँ। अगर तुम कभी इस किताब को पढ़ो तो जान लेना तुम मेरी हार नहीं थी, तुम मेरा प्रमाण थी, इस बात का प्रमाण कि मैंने एक बार पूरी तरह किसी को चाहा था, और शायद यही काफी है।